हेलो दोस्तों, हम इस वक्त अमेज़न के जंगलों में भटक गए हैं और घूमते घूमते हमें ये ब्रिज मिला है जो कि काफ़ी बड़ा है और बहुत ही पुराना लग रहा है। 20-25 साल पुराना लगता है ये देखो ये। और कुछ हमें यहाँ पे आदि मानव भटकते हुए मिले हैं। देखिए मेरे पीछे आ रहा है एक आदि मानव भटकते हुए, इसका हमें पता नहीं है। और ये लोकेशन देखिए आप। बहुत ही खतरनाक जंगल है ये, इसमें हम भटक गए। हम देख रहे हैं कि हमें रास्ता मिल जाए तो हम यहाँ से चले जाएँ।